हेलो फ्रेंड्स, मैं फिर आया हूँ आपको एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों, ये है सुकम का इन्वर्टर और देखिए इसमें लो बैटरी का प्रॉब्लम दिखाई दे रहा है, यानी कि बैटरी हमारी ओके है, फिर भी आप ये देख लीजिए इसमें लो बैटरी की प्रॉब्लम है, जबकि बैटरी 100% ओके है। तो दोस्तों, कई बार सर्किट में सब कुछ होते हुए भी ऐसा प्रॉब्लम दिख जाता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, तो दोस्तों बैटरी पहले हम बैटरी वोल्ट माप लेते हैं। अगर बैटरी वोल्ट ओके है तो फिर हमको कोई ऐसा उपाय लगाना पड़ेगा, जैसे कि कंपनी ये 10 वोल्ट पे आपको लो बैटरी ऑन कर देती है, तो हम कुछ घटाकर 9 बैटरी या 8 बैटरी उस पर हम ऑन करेंगे। तो ये देखिए हम इसकी पिनों पे पिन नंबर 3 पर वोल्टेज मापेंगे। तो देखिएगा कि लो बैटरी और जनरल यानी कि सामान्य बैटरी में मात्र आधा वोल्ट का अंतर होता है। तो ये देख लीजिए यहाँ पर लो बैटरी की इंडिकेट दे रही है। तो दोस्तों, हमें क्या करना है कि जो लो बैटरी के सिग्नल लाने के लिए इसमें जो रेजिस्टेंस लगा हुआ है, जिससे लो बैटरी की सिग्नल आती है, हम उसकी वैल्यू को भी बदल कर इस प्रॉब्लम का सॉल्व कर सकते हैं। और क्योंकि जब बैटरी कुछ पुरानी हो जाती है तो समथिंग ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है। तो ये थोड़ी सी प्रॉब्लम है कि हर आदमी तुरंत जल्द तो बैटरी चेंज करेगा नहीं। तो थोड़ी सी हम इसको लो बैटरी की जो पोजीशन है थोड़ी सी उसे हम घटा देंगे। ये देखिए पिन नंबर 3 पर यहाँ पर आपको इसी पर वोल्ट आ रही है लो बैटरी 12 वोल्ट से। तो आप देख लीजिए 12 वोल्ट आ रही है दो रेजिस्टेंसों के माध्यम से, एक 10 किलो और एक 1 किलो, दोनों सीरीज में है। बीच में रेजिस्टेंस 4K7 या फिर जो आपको लगा है PF लगा है वो सबसे अर्थ की हुई है। तो हम क्या करेंगे कि जो 10 किलो है उसको हम वैल्यू या घटा या बढ़ाकर चेक करेंगे कि हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है कि नहीं हो जाती है। लेकिन दोस्तों, सबसे बड़ी बात है कि ये SMD बोर्ड है और आप देख लीजिएगा कि SMD बोर्ड में और वो जो पहले की मैंने जो सर्किट दिखाई है वो सिंपल बोर्ड की है। तो दोनों का सर्किट तो सामान्य है, लेकिन जो रेजिस्टेंस की कोडिंग जो है वो दोनों की अलग अलग है। इसलिए आप उस रेजिस्टेंस की कोडिंग पर इस रेजिस्टेंस को देखिएगा, यानी कि इसमें तो दोनों में अंतर है और उसकी रेजिस्टेंस या कंडेंसर या ट्रांजिस्टर की कोडिंग पे आप इसको वर्क नहीं कर सकते हैं। इसके लिए आपको कोई भी बुक या सर्किट मिलता है तो एक तरह से जानिए कि वो सर्किट सिर्फ आपका एक मार्गदर्शक है। जैसे कि मान के चलिए कि यूट्यूब पर आप वीडियो दिख रहे हैं तो एक मार्गदर्शक है। 100% सोल्यूशन आपको उस वीडियो या फिर उस डायग्राम को देखकर अपने दिमाग से आपको मेहनत करनी पड़ेगी, तभी आप काम कर पाएंगे। क्योंकि हर बोर्ड हर किट सब अलग अलग तरह की होती है। बेसिक सिद्धांत जैसे सुकम की सारी की बेसिक सिद्धांत एक ही है और उसी तरह आप भी कर सकते हैं, लेकिन थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। ये देखिए थोड़ी सी आप देख लीजिए कि पिन नंबर 3 की ट्रैक कहाँ जा रही है। उसके बाद आप देख लीजिए कि पॉजिटिव से कौन सी रेजिस्टेंस जा रही है, बस वही रेजिस्टेंस है, उसको हम चेक कर लेंगे। तो पॉजिटिव की तो उससे पहले दोस्तों मैं ये बोलूँगा कि इस वीडियो को पूरा देखें, अंत तक देखें, अपने दोस्तों में शेयर करें। अच्छी लगे वीडियो तो आप इसे लाइक करें। और अगर आप चाहते हैं, देखिए यहाँ पर जो रेजिस्टेंस है 10 की रेजिस्टेंस है, जो SMD रेजिस्टेंस है, तो उस रेजिस्टेंस को देखिए ठीक कंडेंसर के पास में है। तो मैं एक 10 किलो का रेजिस्टेंस और एक 1 किलो का रेजिस्टेंस दोनों को सीरीज कर दिया हूँ और बीच में मैं स्लीविंग डाल दूँगा ताकि ये कहीं शॉर्ट न करे। और उसके बाद मैं इसको
लगा कर देखूँगा। अगर आपको इस पर लो बैटरी की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाती है तो ओके है, और नहीं तो फिर 10 किलो की जगह पे मैं 9 किलो करके देखूँगा। क्योंकि मैं भी ये पहली बार, सिद्धांत तो जानता हूँ लेकिन ये मैंने पहले किया नहीं है, तो इसे मैं पहली बार ही कर रहा हूँ। क्योंकि ऐसे प्रॉब्लम अक्सर आते रहते हैं हमारे पास, तो धीरे धीरे इसका मैं सॉल्व कर रहा हूँ। लेकिन यही बात है कि अगर आपको लगे कि ये प्रॉब्लम ऐसे सॉल्व हो जाता है तो ये आपके लिए एक उपाय हो जाएगा कि किसी भी इन्वर्टर की लो बैटरी को आप कैसे हटा सकते हैं या फिर कम कर सकते हैं। हटाना तो नहीं चाहिए, कम कर दीजिए। हटाने पर उसके बाद क्या होगा कि बैटरी अगर डिप में हो जाएगी तो फिर इन्वर्टर चार्ज नहीं कर पाएगी। तो आप दोस्तों उसे हटाइएगा मत, हाँ उससे कम कर दीजिए ताकि आपके बैटरी बैकअप कुछ बढ़ जाए। क्योंकि बैटरी जैसे पुरानी हो जाती है तो उसकी बैटरी बैकअप भी कम हो जाती है। तो आप ऐसा कर सकते हैं कि थोड़ी सी उसकी जो लो बैटरी की वैल्यू है उसको थोड़ी सी कम कर दे, और या फिर कम करने के बाद बैटरी बैकअप ले सकते हैं। तो दोस्तों हमने इस दोनों को रेजिस्टेंस को सीरीज में करके एक स्लीविंग के अंदर डाल दिया है, और उसके बाद हम उसे सोल्ड कर देंगे। और सोल्ड करने के बाद चेक करेंगे, अगर अभी आपकी वोल्ट ठीक हो जाए यानी कि लो बैटरी की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाए तो आप ऐसा करके लाभ उठा सकते हैं और दूसरों को भी लाभ दे सकते हैं। तो मेरे ख्याल से दोस्तों ये सॉल्व हो जाना चाहिए, क्योंकि इसमें जब 3.2 या 3 वोल्ट आते हैं, 11 वोल्ट या 9 वोल्ट डालते हैं तो जनरल चलता रहता है और वोल्ट बढ़ जाते हैं तो लो बैटरी हो जाता है। तो हमने इसे लगा दिया है रेजिस्टेंस को। अब हम चेक करते हैं, ये देखिए हमारी लो बैटरी ख़त्म हो गई। यानी कि आप देख सकते हैं, यानी कि ये हमारा एक्सपेरिमेंट सक्सेस हुआ। तो दोस्तों जैसे हमने इसे बैटरी में लगा दिया, उसके बाद यह देखिए हमारी इन्वर्टर पे ऑन हो गई और ये हमारी इन्वर्टर पे भी सप्लाई देने लगी। एक मिनट, हाँ देखिए अब दे दी सप्लाई। और उसके बाद हम चार्जिंग देख लेंगे। वैसे चार्जिंग विभाग पहले से ही ओके थी, तो इससे तो दोस्तों आशा होगा कि आपको कुछ नई जानकारी मिली होगी, और अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। तो दोस्तों आगे भी हम ऐसे ऐसे वीडियो लाते रहेंगे। और दोस्तों साइन वेव या स्टेबलाइजर के बारे में बहुत जल्द ही हम अच्छे से वीडियो बनाएंगे ताकि आपको आसानी से समझ आ सके और आराम से समझ आ सके। ओके दोस्तों, गुड बाय।